दिल्ली का राजकीय पक्षी कौन सा है? ऑप्शन ए है कोयल, ऑप्शन बी है गोरैया, ऑप्शन सी है तोता और ऑप्शन डी है बुलबुल। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी गोरैया। अगला क्वेश्चन, संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? ऑप्शन ए है बुल्फिया, ऑप्शन बी है कमल, ऑप्शन सी है गुलाब और ऑप्शन डी है रैफलेसिया। दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बुल्फिया।